हेलो गाइस, आप देख रहे हैं हमके मोटर बॉडी मथुरा। तो हम दिखाते हैं आपको बोलेरो पिकअप 1.7 की गाड़ी की बॉडी कंप्लीट हो चुकी है। 1.7 है, 1.3 हाँ 2 स्टिकर लग रहा है। हम 9 फुट लंबी है जो कि गाड़ी की बॉडी। साइड में 1.7 जरा की। हाँ तो देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लुक गाड़ी का। चलो देख सकते हैं अब ये गाड़ी फ्रीजर आइसक्रीम, बहुत ही अच्छा लुक है गाड़ी का। देख सकते हैं ये पीछे का लुक बहुत ही अच्छा है। लगा तुम्हारा धमाका हमारा। हाँ बाबा, कहाँ से आए आप? हम हाँ घर से आए। नहीं, कौन सा काम है आपका? हम बम नहीं हमारा। बॉडी कैसी लगी आपको हमारी? एक दिन मिल गया आपको बॉडी? गाड़ी की बॉडी का एक दिन हम बना के दे दिया आपको हमने। एक दिन में अच्छा काम लगा? जो काम बोला वही मिला ना? संतुष्ट है काम से? ठीक है। हाँ, अंकल जी शुभ नाम क्या आपका? नाम है मेरा भाई। अच्छा, कहाँ से आए आप? इगलास से आया हूँ मैं, अलीगढ़ के पास। अच्छा, काम कैसा लगा हमारा आपको? काम बहुत अच्छा लगा भाई, अच्छा काम किया, संतुष्टि काम किया, जो बोला वो ही अपनी जुबान से अच्छा काम किया। अच्छा, एक दिन मिल गया आपको बॉडी? बॉडी के एक दिन मिल गया आपको गाड़ी की? एक दिन ही लगा पूरा भाई। अच्छा अच्छा, ठीक है। और कस्टमर से क्या डिमांड है हमारे कोई पास? कोई और कस्टमर आया तो बॉडी बनवाने के लिए? भाई आप बहुत सबको अच्छा बोलेंगे और सभी से ये निवेदन है, सभी लोग आए, अच्छा काम कराए तो इसी को बात। ठीक है भाई साहब, धन्यवाद। तो हमारा कस्टमर बहुत खुश है। तो ये बड़ा बूढ़ा थोड़ा हिचकिचा गया। और ये अपना देख सकते हो फ्रीजर आइसक्रीम।